हेलो गाइस, आज हम बनाने वाले हैं बर्ड्स, वो भी ऑयल पेस्टल कलर की मदद से। तो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। अगर आपने लाइक एंड सब्सक्राइब, शेयर एंड कमेंट कर दिया है तो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। हमें पहले बर्ड्स बनाने के लिए ऐसे बर्ड्स बना लेनी है। पहले हमें एक स्ट्रेट लाइन खींचनी है, फिर ओवल बना देना है, फिर हमें एक सर्कल बना के इसका फेस बना देना है। तो ऐसे हमें एक बिग बनानी है और एक स्मॉल बनानी है। बाद में फिर नीचे के बैकग्राउंड के लिए आप बना सकते हो जो आप बनाना चाहो। जैसे कि मैंने ये फील्ड्स बना लिए हैं और इनके ऊपर ट्रीज, हाउस एंड ग्रास ऐड कर दिए है। आपको दिख रहा होगा यहाँ पे, है ना। तो अब हम इन बर्ड्स के विंग्स बनाते हैं। मैं आपको बताती हूँ कैसे बनाने हैं। पहले आपको ना एक ऐसे करके ऐसे कर लेना है, ऐसे। और बीच में जो लाइन आती है उसे इरेज कर देना है आपको। इरेज लाइक दैट। ऐसे विंग्स बना लेने हैं हमें। फिर बाद में इसमें ना और ऐसे ही फिर हमें इस वाली, तो फिर हमें ऐसे ही दूसरी बर्ड पे भी बना देने हैं विंग्स। तो मैं आपको बना के दिखाती हूँ। तो मैंने इस वाली बर्ड पे भी बना दिए विंग्स। और फिर हमें बर्ड्स के ऊपर थोड़े थोड़े क्लाउड्स बना देने हैं, फिर हम उसमें कलरिंग करेंगे। हेलो, तो हमने विंग्स भी बना लिए, तो हम ऊपर अब थोड़े थोड़े क्लाउड्स बना देंगे। सोनी कितनी सोनी तो हमने क्लाउड्स भी बना लिए हैं अपने। तो अब हम इसमें कलरिंग करेंगे। मैं आपको बता दूं कलरिंग कैसे करनी है। तो हमें ऑयल पेस्टल कलर की मदद से इनमें कलरिंग करनी है। तो फर्स्ट वाली में हमें करना है डीप येलो। आप चाहो तो कोई और भी कर सकते हो। डीप येलो थोड़ा ज़्यादा येलो हो जाएगा, तो हम ये मस्टर्ड येलो यूज़ कर रहे हैं स्मॉल वाली बर्ड में। बिग वाली बर्ड में हम यूज़ करेंगे रेड कलर। तो हमें इस कलर को ब्लेंड करने के लिए कॉटन का यूज़ करना है, जिससे कि कलर अच्छे से ब्लेंड हो जाए और वो अच्छा लगेगा। फिर अगर आप ऐसे ही आर्ट करना चाहते हो तो क्लिप ऐप डाउनलोड कर उसमें बहुत सारे आर्ट के कंपटीशन होते हैं, तो आप उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हो और प्राइज़ जीत सकते हो। ऐसे कि हमने येलो कर चुके हैं, बट इसमें अभी भी एक विंग बाकी है, तो विंग को भी करते हैं हम। तो हमारा एक बर्ड में कलरिंग हो चुकी है, तो हम अब दूसरी बर्ड की तरफ बढ़ते हैं, जिसमें हम करेंगे प्राइमरी
रेड। अगर आप कोई और कलर करना चाहो तो कर सकते हो, पर अभी हम यही वाला कलर करेंगे। ओके, पर लाइट लाइट। तो हमने बर्ड्स में भी कलर कर लिया है। अब हम बढ़ते हैं अपने लैंड की तरफ। तो हमें लैंड में करना है येलो ग्रीन, लाइट ग्रीन, डीप ग्रीन, डार्क ग्रीन। तो हमें 4 कलर्स में करने हैं जो कि अच्छे से हो जाते हैं इसमें, और फिर ये जो लैंड है बहुत अच्छा दिखता है। तो हमारा लैंड भी रेडी हो चुका है, देखो। आपको कैसा लग रहा है लैंड? अगर अच्छा लग रहा है तो आप कमेंट्स में बताना कैसा लगा है। अब हम ट्रीज के लिए येलो ग्रीन यूज ही करेंगे। और उसमें हम कॉटन से ब्लेंड नहीं करना है। फिर हमें ग्रास के लिए चाहिए होगा लाइट ग्रीन। तो हमारा ये भी कंप्लीट हो चुका है। तो फिर हमें ट्रीज के जो स्टेम वो है नीचे वाली स्टेम्स, उसमें हमें करना है डार्क ब्राउन। तो हमने डार्क ब्राउन भी कंप्लीट कर लिया है। बाद में फिर हमें हाउसेस में कलर करना है, जो आप चाहो कर सकते हो। जैसे कि मैं तो येलो एंड रेड कर रही हूँ, आप चाहो तो और भी कर सकते हो।
सिर काट। तो हमारा ये भी रेडी हो चुका है और हम डोर के लिए करेंगे ब्राउन। तो हमने उसमें किया है लाइट ब्लू। तो फिर हमें इसे कॉटन की मदद से ब्लेंड कर लेना है जिससे कि वो अच्छा दिखेगा। तो ये हमारी ड्राइंग अगर आपको अच्छी लगी तो कमेंट्स में बताना। लाइक एंड सब्सक्राइब कर दिया हो तो ही जाना। बाय बाय।